बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। जी, मेरा नाम मोहम्मद सुभान अली है और मैं प्राइमरी कॉलेज में कोर्स कर रहा हूँ। ये मेरा पहला होमवर्क का टेस्ट है। पहला टेस्ट है। अच्छा बेटा, एक सवाल भी आपसे हमने पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कंप्यूटर किसने इन्वेंट किया है? सर, कंप्यूटर चार्ल्स बेबेज ने इन्वेंट किया है। चार्ल्स बेबेज ने। ठीक है, शाबाश। ठीक है बेटा, आप टाइप करना शुरू करें। नॉर्मल पर आप लिखेंगे, होम रो है, छोटा सा टेस्ट होगा, बिल्कुल फ्री होके आप इसे लिखें। दोबारा हो सकता है? कर ले, रीसेट कर ले। जी, पहला टेस्ट है जी, नर्वस हो गलती हो गई। कोई नहीं, रीसेट कर लें आप बेटा। देखें, इसे कंप्लीट करें। स्कूल से आप जो है वो स्टार्ट करें, लेकिन गलतियाँ होनी नहीं चाहिए, यही तो। जो यस यस यस, स्टार्ट कर दें जी, शाबाश, स्टार्ट कर दें। गुड। आप ये समझे ना कि टेस्ट हो ही नहीं रहा। यस, शाबाश शाबाश। 51, वेरी गुड यार सुभान, शाबाश। आपका स्कोर तो बड़ा अच्छा आ गया है सुभान। सुभान, आपके 50 से ऊपर नंबर आए हैं, तो इसलिए आपको मार्क्स भी पूरे दिए जा रहे हैं। आपको 25/25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। शाबाश, वेरी गुड, वेरी गुड।